ये है पप्पू कुमार, जिसने खेला अपने ही घर में अपने बहन के साथ ऐसा घिनौना खेल जिसे आप देख करके शर्मसार हो जाएंगे। दरअसल घटना मुर्गिया चौक के एक कोने की है, जहां युवक ने अपने ही घर में फ्रिज का सारा पानी पी के लगाया इल्जाम अपनी बहन पे। देखिए, जैसे ही हमें इस घिनौनी वारदात के बारे में पता चला तो हमारी टीम ने अंडरवियर मिशन करके आरोपी को अमेरिका के बस स्टैंड पे धर दबोचा और परिवार वालों के साथ 420 करने के जुर्म में इसे 3.5 साल की सजा सुनाई। इस घटना से पूरे गांव वालों को अपने ही बच्चों से लग रहा है डर। ये इस घिनौनी वारदात को बहुत सालों से अंजाम देता आ रहा है, लेकिन शक तो हमें तब हुआ जब हमारी बेटी ससुराल चली गई। बोला बोतल तो दीदी ने खाली की है। तब हमारी शक पूरी यकीन में बदल गई। फिर हमने SDF की टीम को संपर्क किया, तब ये सच पूरा बाहर आया।